दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभिनेता अक्षे कुमार अपनी इकलोती बहन अलका से पेसुमार प्यार करते हैं और अपनी बहन की खुसी के लिए कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं तो वही अभिनेता अक्षे कुमार की बहन अलका भी अपने भाई की हर बात मा लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि अभिनीता अक्षे कुमार अपनी बहन की साधी वाले पसंद से अभिनीता अक्षे कुमार खफा हो गए थे तो क्या हुआ आखिरकार अक्षे कुमार की बहन अलका ने ऐसी क्या गलती की थी कि अक्षे कुमार को अपनी बहन से दूर होना परा था नहीं जानते तो कोई बात नहीं आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इन ही सब बातों की जानकारी देने वाले हैं तो चलिए आईए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो के जरिये पर उससे पहले आप अपने फेवरेट अभिनेता खिलारी कुमार के लिए हमार एक समय पर दौनों भाई बहन के इस अटूट प्यार पर एक ऐसा तुफान आया था कि दौनों भाई बहन के बीच में काफी जादा नराजगी की तुफान उठी थी और ये सब हुआ था अलका की दूसरी साधी के दौरान जी हाँ दरसल अलका ने 40 साल के उमर में दिली के बेस्ट बिजनसमैन सुरेंदर हीरा नंदानी की साथ साधी करने का फैसला लिया था जहां अलका अपने इस रिस्ते को लेकर बेहत सीरियस थी वहीं अक्षे कुमार को ये रिस्ता बिल्कुल भी पसंद नहीं था क्योंकि अलका और सुरेंदर के बीच पूरे 15 साल की उमर का फासला था जी हाँ आपको बता दे अलका और सुरेंदर की ये दूसरी साधी थी और अलका से साधी करने से पहले ही सुरेंदर हीरा नंदानी का तलाक हो गया था और तो और सुरेंदर की पहली साधी से तीन बच्चे भी थे और अलका भी तालाक सुधा थी और पहली साधी से अलका की भी एक बेटी थी लेकिन तालाक के बाद अलका अपने भाई और भावी के साथ ही मुंबई में रहने लगी थी वही बाद में अलका ने सुरेंदर हीरा नंदानी से साधी करने का फैसला किया जिसकी वज़े से अक्षे कुमार ने काफी जादा नाराजगी जताई थी और अक्षे कुमार काफी जादा नाराज भी हुए थे पर वक्त के साथ साथ अक्षे कुमार की नराजगी धीरे धीरे अपनी बहन से खत्म होने लगी और अपनी बहन की साधी को उन्होंने स्विकार कर लिया और फिर से दोनों भाई बहन के बीच में पहले वाला ही बॉन्ड और प्यार देखने को मिलने लगा था तो दोस्तो आप अक्थे कुमार और उनकी बहन अलका के इस अटूट प्यार के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथ ही बॉलिवुडी रस्ट्री से जुरी ऐसी ही और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले